वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, हिचकी का अमल जब तुम्हें हिचकी लगे तो पहली हिचकी पे कलमा तैयबा पढ़ लो, इंशाअल्लाह हिचकी रुक जाएगी। और इस अमल को आदत बना लो, और जब मौत आएगी जो बरहक है तो मौत से पहले एक हिचकी आएगी और तुम्हारी आदत की वजह से ज़बान से कलमा तैयबा जारी हो जाएगा इंशाअल्लाह। अच्छी बात को बहलाना सदक़ा जारिया है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर दिल करे तो ये मैसेज फॉरवर्ड करो और देखो 1 घंटे में कितने लोग कलमा पढ़ेंगे और आपको कितना सवाब और सुकून मिलेगा। सुभान अल्लाह। प्लीज डोंट इग्नोर दिस मैसेज एंड सेंड टू ऑल पीपल्स। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू।